السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفينا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين سورة انفال قرآن مجید کا آٹھواں سورہ ہے اور یہ سورہ مدینے میں نازل ہوا اس میں 75 آیتیں ہیں اور یہ آیہ کریمہ جسے میں نے آپ کے سامنے عنوان قرار دیا یہ سورہ کی 64 آیت ہے اور اس آیت میں ارشاد ہو رہا ہے کہ یا ایہا النبی اے ہمارے نبی حسبک اللہ تمہارے لیے اللہ کافی ہے یا ایہا النبی حسبک اللہ اے ہمارے نبی تمہارے لیے اللہ کافی ہے وَمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اور وہ کہ جو صاحبان ایمان میں سے تمہارا اتباع کرتا ہے آیت کے بارے میں تو میں ابھی آپ کے سامنے عرض کروں گا لیکن جو منظر میری نگاہوں کے سامنے ہے اس پر مجھے خود بخود ایک بات یاد آ گئی ہمارے تمام کے تمام معزز و محترم سامعین و مومنین ہمارے عارف بھائی اور میں کس کس کا نام لوں اگر آپ ممبر پا کے بیٹھ جائیں تو آپ یہ دیکھیں گے کہ کتنے لوگ دھوپ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور دھوپ میں کھڑے ہوئے ہیں اچھا خاصا مجمع دھوپ میں ہے تو دماغ میں یہ بات آئی کہ ہو سکتا ہے یہی وقت ہو جب علی نے سورج پلٹایا ہو ہو سکتا ہے یہی وقت ہو اور یہاں بھی ذکر علی ہی ہو رہا ہے شاید یہی سبب ہے کہ مجمع تو ہے مگر انتشار نہیں ہے مجمع تو ہے مگر انتشار نہیں ہے اس لیے کہ جو زلزلے کو روکنے والا ہے وہی سورج کا پلٹانے والا ہے تو اس طرح سے کوئی موسم ہو کوئی جگہ ہو کوئی وقت ہو کوئی زمانہ ہو کچھ بھی حالات ہوں صحرا ہو مسجد ہو امام باڑا ہو میدان ہو کم مجمع ہو زیادہ مجمع ہو کچھ بھی ہو معیار ذکر میں فرق نہ ملے گا چاہے پہلے امام کا تذکرہ ہو چاہے دوسرے کا تذکرہ ہو چاہے تیسرے کا تذکرہ ہو چاہے چوتھے کا تذکرہ ہو چاہے پانچویں کا تذکرہ ہو چاہے چھٹے کا تذکرہ ہو چاہے ساتویں کا تذکرہ ہو چاہے آٹھویں کا ذکر ہو چاہے نویں کا ذکر ہو چاہے دسویں کا ذکر ہو چاہے گیارہویں کا ذکر ہو چاہے بارہویں کا ذکر ہو چاہے صلحوں کا ذکر ہو چاہے جہاد کا ذکر ہو چاہے خاموشی کا ذکر ہو چاہے گویائی کا ذکر ہو چاہے بچپن کا ذکر ہو چاہے نوجوانی کا ذکر ہو چاہے جوانی کا ذکر ہو چاہے بڑھاپے کا ذکر ہو چاہے خاموشی کا ذکر ہو چاہے گویائی کا ذکر ہو چاہے صلحوں کا ذکر ہو چاہے جنگ کا ذکر ہو چاہے غیبت کا ذکر ہو چاہے ظہور کا ذکر ہو
चाहे आवास का जिक्र हो, चाहे अंजाम का जिक्र हो, चाहे इब्तिदा का जिक्र हो, चाहे इंतहा का जिक्र हो, चाहे एक का जिक्र हो, चाहे पांच का जिक्र हो, चाहे बारह का जिक्र हो, चाहे चौदह का जिक्र हो, जिक्र की सतह इसलिए बराबर रहती है कि अव्वल भी मोहम्मद है, औसत भी मोहम्मद है, आखिर भी। जिक्र की सतह में कोई फर्क नहीं पैदा होता, इसलिए कि पैगंबर ऐलान करके गए हैं कि अव्वल होना मोहम्मद, औसत होना मोहम्मद, आखिर होना मोहम्मद, वक्ल होना मोहम्मद। हमारा अव्वल भी मोहम्मद है, हमारा औसत भी मोहम्मद है, हमारा आखिरी भी मोहम्मद है, हम कुल के कुल मोहम्मद हैं। यानी अजीब बात है, दुनिया हमसे इस पर खफा है कि हम जिक्र मोहम्मद नहीं करते। प्रोपेगंडा यह है कि साहब ये जिक्र मोहम्मद नहीं करते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो नामे नामी है, जो इसमें गिरामी है, उसका अदब यह है कि जब वो नाम लिया जाए तो दुरूद पढ़िए। सुनिएगा, एहतराम है इसमें मोहम्मद, एहतराम है नाम है मोहम्मद। जहां तक मैं समझता हूं, इसमें गालिबन किसी फिरके हो, किसी तबके हो, किसी मखसूस आलिम की बात नहीं है। मुझे तो यकीन है कि किसी भी आलिम से या किसी भी फिरके के आलिम से या मौलवी से मुदर्रिस से पूछा जाए कि बगैर किसी बहस के बताइए कि हुजूर का नाम नामी अगर आए तो उसका अदब क्या है, उसका एहतराम क्या है, या आदमी को क्या करना चाहिए कि जब हुजूर का नाम आए। तो मैं समझता हूँ सब यही कहेंगे कि दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। भाई जो शरीफ है वो तो यही कहेगा। आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, यही कहा जाता है, सलावात पढ़िए, दुरूद पढ़िए। ये सरकार दो आलम के इसमें गिरामी और नाम नामी का अदब है और ये एहतराम है कि जब ये नाम आए तो इसका अदब और इसकी इज्जत और एहतराम ये है। सारे सारे मुसलमान यही कहेंगे और सारे उलमा यही कहेंगे, तो आम सी बातें सभी जानते हैं, ज़बान से भी सब यही कहते हैं। क्या कहते हैं? दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। और पढ़वाए आप दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। बहुत कुछ पढ़ा जाता है, बहुत कुछ कहा जाता है, बहुत सी चीज़ें होती हैं, बहुत से जुमले होते हैं, बहुत सी इबारतें होती हैं, मोहतरम होती हैं, पाक होती हैं, तय्यब होती हैं, ताहिर होती हैं, मगर रोज़मर्रा में और मुहावरे में और ज़बान में ये ज़रूरी नहीं है कि आप उसके साथ लफ्ज़ शरीफ भी लगाएं। और सुनाया आपने, मगर दुरूद का मामला यह है कि दुरूद के साथ लफ्ज शरीफ हमने हमें देखा, हमेशा पढ़ा और सुना और देखा। दुरूद शरीफ पढ़ने का बहुत सवाब है, दुरूद शरीफ पढ़ने का बड़ा बहुत सवाब है, दुरूद शरीफ पढ़िए। तो इसका मकसद ये कि सारी लफ्ज़ें और सारे जुमले और सारी इबारतें जो हैं मुसलमान की नज़र में एक नहीं हैं। ये फलसफा जो प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि सब एक हैं, मैं समझना चाहता हूं सब एक हैं और सब इक्वल हैं, यह मेरी समझ में नहीं आता। इसलिए कि जब मैं इस्लाम को देखता हूं तो ना इस्लाम में सब कुछ एक नजर आता है, ना कुरान में सब कुछ एक नजर आता है, ना हदीस में सब कुछ एक नजर आता है, ना तारीख में सब कुछ एक नजर आता है,
ना दुनिया में सब कुछ एक नजर आता है, ना आखिरत में सब कुछ एक नजर आता है, ना सारे मर्द एक ऐसे होते हैं, ना सारी औरतें एक ऐसी होती हैं, ना सारे घराने एक ऐसे होते हैं, ना सारे लोग एक ऐसे होते हैं। जमीनें भी अलग अलग हैं, मकामात भी अलग अलग हैं, शहर भी अलग अलग हैं, जगह भी अलग अलग हैं। जब मक्के का नाम आया तो शरीफ कहा, तो अगर जमीनें सब बराबर हैं तो ये आप मक्के के साथ शरीफ क्यों लगा रहे हैं? किन जमीनों ने आपको तकले भोके हैं? है? कहां आपको सताया गया है? मक्का आया तो हमने दुनिया के लिए नहीं कहा, मक्के के लिए कहा, मक्का शरीफ, मदीना मुनव्वरा। और ये कोई मक्के मदीने पर टीका नहीं है, ये मक्के मदीने पर टीका नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान आए तो हमने अजमेर शरीफ कहा। आप मुलाजा फरमा रहे हैं, हमने अजमेर शरीफ कहा, राजस्थान शरीफ नहीं कहा। हालांकि वो सूबा है, और फरमाया आपने राजस्थान शरीफ नहीं कहा, अजमेर शरीफ कहा। इधर बाराबंकी गए तो देवा शरीफ कहा, बाराबंकी शरीफ नहीं कहा। बाराबंकी इतना बड़ा है, देवा इतना सा है, शरीफ होने के लिए साइज की कैद नहीं है। शरीफ होने के लिए एरिया की और साइज की कैद नहीं है। और फरमाया आपने राजस्थान बहुत बड़ा है और उसके मुकाबले में अजमेर छोटा सा है, मगर अजमेर शरीफ कहा जाता है, कलियर शरीफ कहा जाता है, देवा शरीफ कहा जाता है। आप मुलाजा फरमा रहे हैं, देवा शरीफ कहा जाता है। जहां भी कोई शरीफ सो रहा है, शहर की निस्बत से थोड़ी कहा जाता है, सोने वाले की निस्बत से कहा जाता है। कलियर शरीफ इसलिए है कि वहां साबिर मियां आराम कर रहे हैं, देवा शरीफ इसलिए कि वहां हाजी वारिस अली शाह आराम कर रहे हैं, इसी तरीके से अजमेर शरीफ इसलिए है कि वहां मुइनुद्दीन चिश्ती आराम कर रहे हैं। वो शरीफ थे, उन्होंने शराफत का सबक पढ़ाया, शराफत का दर्ज दिया, इसलिए कि उन नस्ले हजरत इमाम मूसिए काजिम अलैहिस्सलाम से थे। तो बास खानदान और बास घराने ऐसे होते हैं जिसमें सिलसिला जहां तक जाता है शराफत रहती है, किसी दौर की कैद नहीं है, किसी अहद की कैद नहीं है, किसी जगह की कैद नहीं है, किसी जमाने की कैद नहीं है। तो अजीजान मोहतरम, इसी भारतवर्ष में, और फिर अजीब बात है, यह नहीं हमने कभी देखा कि कोई हिंदू बिगड़ के कहे कि हम अजमेर शरीफ नहीं कहेंगे। हमने कभी हिंदू को ना एतराज करते देखा, ना किसी अखबार में यह मजमून किसी आरएसएस वाले का छपा कि साहब अजमेर कहिए, अजमेर के साथ आप शरीफ क्यों लगाते हैं। तो अगर अजमेर के साथ शरीफ लगता है तो किसी को नागवार नहीं होता, मगर सारी दुनिया में घूम जाइए, बहुत से आपको शरीफ मिलेंगे मगर अशरफ एक ही मिलेगा।
हिंदुस्तान से और पाकिस्तान से और इधर से उधर से घूमते हुए, जब सब तरफ से घूमते हुए और शरफा के मजारात देखते हुए, उनकी ज्यारत करते हुए, जिन्होंने मोहब्बत का पैगाम दिया था, जिन्होंने प्यार का पैगाम दिया था, जिन्होंने नेकी का पैगाम दिया था, जिन्होंने खैर का पैगाम दिया था, जिन्होंने भलाई का पैगाम दिया था, जिन्होंने सच्चाई का पैगाम दिया था, जिन्होंने कोऑपरेशन का पैगाम दिया था, जिन्होंने इंसान की मदद का पैगाम दिया था। आप देखिए हमारे इसी हिंदुस्तान के अंदर दिल्ली में और तमाम मुख्तलिफ मकामात के ऊपर सिफिया इकराम के मजारात हैं, उनकी सब तारीफ करते हैं, उनको बराबर रिसाले छपते हैं, अखबारात में मजामीन छपते हैं, तो इसी चीज को उजागर किया जाता है। ये सब ऐसे हैं जिन्होंने मोहब्बत का पैगाम दिया है, तवज्जो फरमाइएगा, ये बिल्कुल एक कॉमन चीज है। और हिंदू मुसलमान सिख ईसाई मजहब के मानने वाले न मानने वाले जो भी लिखते हैं, तमाम तहरीरों का और तमाम मजामीन का नेचर और खुलासा लगभग एक ही है, चाहे वो अंग्रेजी में हो, चाहे वो हिंदी में हो, चाहे वो उर्दू में हो। जो मैंने आपके सामने चंद नाम लिए, नाम तो बहुत से हैं और फरमाया आपने, और बहुत से सोने वाले, बहुत से आराम करने वाले हमारे हिंदुस्तान की सरजमीन पर आराम कर रहे हैं। यहां तक कि अभी हाल में मैंने एक अखबार में पढ़ा कि सूफिया की कोई कॉन्फ्रेंस हुई थी बहुत बड़ी दिल्ली में, यहाँ तमाम मजारात के और इस तरह के जो मकामात हैं उनके लोग जमा हुए थे, तो वहाँ शायद वजीर आजम को भी बुलाया गया, वो भी गए और उन्होंने भी तारीफ की, उन्होंने भी ये बात कही कि हाँ ये सब बातें होना चाहिए। और ये वो लोग थे जिन्होंने पैगाम में मोहब्बत दिया, मोहब्बत का पैगाम दिया है, यानी इंसान को इंसान से मिलाया है, और ये कोशिश की है कि आदमी की आदमी से दोस्ती जो है वो बरकरार रहे, वो कायम रहे। और इन सब ने आदमियत और इंसानियत का दर्श दिया है। तो वहाँ किसी ने ये नहीं कहा कि साहब ये तो सुन्नी थे, ये तो शिया थे, ये तो फुला थे, ये तो इनके मानने वाले थे, ये तो उनके मानने वाले थे। और फिर अजीब बात है कि ये जितने मजारात हैं सारी दुनिया में, चाहे अजमेर शरीफ हो, चाहे देवा शरीफ हो, तो हर मसलक के लोग आते हैं, हर मजहब के लोग आते हैं, हर टाइप के लोग आते हैं, आप रोक नहीं सकते किसी को। नमाज शब पढ़ने वाले भी आते हैं, जो हलाल के कारोबार करते हैं वो भी आते हैं, जो खुम्स और ज़कात निकालते हैं वो भी आते हैं, जिनके और अशगाल हैं वो भी आते हैं। तो ये ऐसे आस्थाने हैं जहां सब आते हैं और सब उनका एहतराम करते हैं और सब ताजीम करते हैं और सब इनका एहतराम करते हैं और सब मानते हैं। तो ये सब क्यों मानते हैं? क्या इन्होंने मोहब्बत का पैगाम दिया है? बहुत तवज्जो सुनिएगा, तो बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं है। अरे भारत में बैठे ही बैठे समझ लो कि जितनों ने मोहब्बत का पैगाम दिया है उनके नाम पर पूरा भारत एक है। बीजेपी वाले भी, कांग्रेस वाले भी, समाजवादी वाले भी, बहुजन समाज वाले भी, जितनी भी जमातें हैं, जितनी भी कमेटियां हैं, जितने भी इदारे हैं, जितनी भी अंजुमने हैं, हमने मुखालिफत में किसी एक का मजमून नहीं पढ़ा। ना आपने पढ़ा, ना आपने पढ़ा होगा, ना किसी फर्द का मजमून हमने पढ़ा और न हमने किसी इदारे का मजमून पढ़ा, न हमने किसी जमात को अपोज करते हुए देखा।
ना हमने किसी बड़े से बड़े लीडर को अपोज करते हुए देखा। अब हरेक का नाम लेना तो बहुत दुश्वार है, इसलिए कि दोहरी मुसीबत है, कोई कहे कि फुला को आपने छोड़ दिया और कोई कहे कि मिंबर पर आपने फुला का नाम लिया, इसीलिए हम मिंबर को नामों से बचाए रहते हैं। और फरमाया आपने, और हमारा मजमा बेहमदिल्ला इतना जहीन है कि नाम सुनने की जरूरत नहीं, इशारे पर पहुंच जाता है। तो हमने किसी को मुखालिफत करते नहीं देखा, ना मुखालिफत में लिखते हुए देखा, ना आरएसएस ने मुखालिफत की, ना कभी आरएसएस के किसी प्रमुख का हमने कोई बयान देखा अजमेर के खिलाफ। वहीं पर तारागढ़ है दो कदम पर, वहां भी एक बुजुर्ग सैयद हुसैन साहब आराम कर रहे हैं जो आप ही में से थे, ना उनके खिलाफ हमने किसी को कुछ लिखते हुए देखा। ना दो कदम पर देवा शरीफ है, सब एक हैं। ये जो सूफियाए किराम हैं और ये जो हिंदुस्तान में मजारात हैं जिनकी जियारत को लाखों आदमी जाते हैं, इनके मामले पर सब यूनाइट हैं, सब एक हैं। क्यों? इसलिए कि इन्होंने पैगाम में मोहब्बत दिया। ए भाई मुसलमानों, मैं तो शर्म से जमीन में गड़ा जा रहा हूं कि भारतवर्ष तो उनके नाम पर एक हो गया जिन्होंने संसार को पैगाम में मोहब्बत दिया। मुसलमान उन नामों पर एक क्यों नहीं होता जिनकी मोहब्बत अजरे रिसालत है? आप ये बताइए क्या मामला है? पैगाम में मोहब्बत और है, और मोहब्बत का अजर रिसालत होना, मोहब्बत का अजर रिसालत होना ये दूसरी चीज है, पैगाम में मोहब्बत देना और बात है। तो अगर आप दुनिया को एक करना चाहते हैं, अगर सबको मिलाना चाहते हैं, अगर दोस्ती चाहते हैं, अगर अमन चाहते हैं, अगर इत्तेहाद चाहते हैं, अगर यगानगत चाहते हैं, अगर सुकून चाहते हैं, तो पैगाम में मोहब्बत दीजिए, प्यार की बातें कीजिए, मोहब्बत की बातें कीजिए, मेल मिलाप की बातें कीजिए, जितना हो सके दूसरे के साथ नेकी कीजिए, खैर कीजिए, जब ही दुनिया एक होती चली जाएगी। आज इस्लाम के सिलसिले में जो गलत फहमियां हैं उसका सबब सिर्फ एक है कि हकीकी इस्लाम दुनिया के सामने नहीं आ रहा है। बहुत गौर से सुनिएगा, रसूलुल्लाह वाला इस्लाम, अंबिया वाला इस्लाम, कुरान वाला इस्लाम, हदीस वाला इस्लाम, अल्लाह वाला इस्लाम, रसूलुल्लाह वाला इस्लाम, आपको मालूम है भाई? बहुत लुत्फ आएगा आपको, तवज्जो फरमाइएगा। दो लफ्जों की मजलिस है, दो लफ्ज आएंगे आपके सामने। आज के सियाक व सबाक में पढ़ रहा हूं, आज के रेफरेंस में पढ़ रहा हूं, आप आज का अखबार उठा के देखें या कल का अखबार उठा के देखें या अपने घर के ऊपर जाके आप टीवी देखें, मैं समेट के बयान करना चाहता हूं अज़ीज़ाने मोहतरम। एक्सीडेंट क्या हुआ, हादसा क्या हुआ, हाय हाय, सानेहा क्या हुआ? अरे अजीजो, ये जो सारी दुनिया में आग लगी हुई है, यूरोप हो या अमेरिका हो, एशिया हो या ऑस्ट्रेलिया हो या अफ्रीका हो, कोई भी जगह हो, मैं कह रहा हूं सारी दुनिया में जो आग लगी हुई है और इस्लाम पर बहसें हो रही हैं और इस्लाम के नाम पर झगड़ा हो रहा है
और कोई कह रहा है ये इस्लाम है और मुसलमान कहता है नहीं ये इस्लाम नहीं है, और कोई कहता है वो इस्लाम है और वो कहता है ये इस्लाम नहीं है। हमारे लिए मर जाने का मकाम है कि हम सब ने मिलजुल के इस्लाम को तमाशा बना लिया है, हम सब ने मिलजुल के इस्लाम को खेल बना लिया है और खिलौना बना हुआ है मुसलमान। बहुत गौर से सुनिएगा, सारी दुनिया के मुसलमानों, देखिए हम पर कोई इल्जाम ना दीजिएगा, हम तो आटे में नमक हैं। देखिए हमसे को कुछ ना कहिएगा, हम तो आटे में नमक है। दूसरी बात है कि हमको तो बसों से उतार उतार के मारा जा रहा है कि दस हैं तो दो रह जाएं। इतने बड़े मैप पर हमारा कोई शेयर नहीं है, हमारा कोई हिस्सा नहीं है। और कोई बात आती है तो बड़े बड़े नेता और बड़े बड़े लीडर और बड़े बड़े लोग, मैं हवाला नहीं देना चाहता हूं, ये कहीं सुनी सुनी हुई बात बात नहीं है बल्कि ये हकीकत है। जेरे मेंबर कोई पूछेगा तो बता भी दी जाएगी कि हमारे मुंह पर कहा गया कि आप हैं कितने, समझे आप, किसने कहा कब कहा ये जानने वाले जाते हैं, यानी इतना भी लिहाज नहीं, यानी आंख का भी पर्दा नहीं। इसीलिए तो कहा कि जो शरीफ होता है वही मानता है। तो चलिए हम एक्सेप्ट करते हैं, हमारी बात छोड़ दीजिए हम हैं कितने, सारी दुनिया में जो इस्लाम बदनाम हो रहा है उसका एक ही सबब है। हाय हाय अजीजो, मेरी बहनें भी सुन रही हैं, भाई भी सुन रहे हैं, दो लफ्ज हैं अजीजो, एक मोहब्बत एक नफरत। इसके माने बयान करने की जरूरत तो नहीं है, इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत तो है नहीं कि इसको हम डिफाइन करें कि मोहब्बत क्या है और नफरत क्या है। अरे भाई साहब बच्चे को छोड़िए, जानवर नजर पहचानता है। अरे भाई ये तो ऑब्जर्वेशन और मुशाहदे की बात है, बच्चे की बात जाने दीजिए, बिल्ली नजर पहचानती है, बच्चा तो फिर भी इंसान का बच्चा है। तो दो लफ्ज हैं, सुनिएगा नकवी साहब, एक मोहब्बत एक नफरत। मैं आपको राज सुनाने जा रहा हूं आज, सारे हंगामों और फसादात और रुसवाइयों बदनामियों का जो रीजन है वो सुना रहा हूं। इतना बड़ा मजमा है सब सुन रहे हैं, गलती हो तो इसलाह कर दीजिएगा। ये जो दुनिया भर में इस्लाम की आज बदनामी हो रही है मेरे अजीजों, खाकम बदहन, अरे भाई इसमें खुदा और रसूल और कुरान शरीफ और काबा और नमाज और रोजा और हज और अल्लाह, यहां पर तो लफ्ज कसूर जबान से निकले तो कुफर हो जाए। इसमें हमारा और आपका भी कोई कसूर नहीं है, आम मुसलमानों का भी कोई कसूर नहीं है। आप कहेंगे अभी मामला क्या है, मामला दो लफ्जों का है, एक है नफरत एक है मोहब्बत। सारे फसाद की बुनियाद यह है कि मोहब्बत वाले इस्लाम को नफरत वाले इस्लाम ने हाईजैक कर लिया है। अब आप सोचिएगा इस पर, जितना सोचते जाइएगा जितना गौर करते जाइएगा उतने ही दरवाजे खुलते जाएंगे। और फरमाया आपने, हम किसी एक को बुरा कह दें या दस को बुरा कह दें या बीस को बुरा कह दें या सबको बुरा कह दें, यह कोई बात नहीं है, बुनियाद को समझना चाहिए।
मामले को समझना चाहिए, मसले को समझना चाहिए। और फरमाया आपने पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, जो कॉमन फैक्टर है वो चुना जाता है। कंप्रोमाइज के लिए, मिलने जुलने के लिए, उठने बैठने के लिए, इत्तेहाद के लिए जितनी मुश्तरक चीजें हैं वो ले ली जाती हैं, हैं? और रह गया चार भाई एक से नहीं होते। आप सबको इक्वल करना चाहें और बराबर से आपको देखना चाहें, एक है बड़ा बाखलाक है, बड़ा रिस्पांस देने वाला है, दूसरा है वो उस तरह के नहीं है, तो तबीयतें अलग अलग होती हैं, मिजाज अलग अलग होते हैं, फितरतें अलग अलग होती हैं, लहजे अलग अलग होते हैं, जुमले अलग अलग होते हैं, तरीके अलग अलग होते हैं, हैं? आप बताइए, आप रिस्पांस देते हैं कि नहीं, आप कंप्रोमाइज करते हैं कि नहीं करते हैं? आप बताइए, आप समझौता करते हैं कि नहीं करते हैं? अजीज तरीन कोई आपका दोस्त है, बड़ा चाहने वाला है मेरा या आपका, मोहसिन है और उसके चार बेटे हैं, एक बिल्कुल बाप की तस्वीर है, दूसरे में वो बात नहीं है, तो क्या आप उसकी शिकायत करते हैं या ये सोचते हैं कि ये हमारे दोस्त का बेटा है? तो कॉमन फैक्टर है, तो एक है तो उस एक का आप लिहाज करते हैं, दो बेटे हैं तो दो का लिहाज करते हैं, छह बेटे हैं तो उनका लिहाज करना पड़ता है। अजी ये तो अजीब उखड़े उखड़े रहते हैं, अरे भाई इनके बाप से हमारे ताल्लुकात, तो कॉमन फैक्टर को आप ले लीजिए। एक से तो अंबिया के घरों में ना मिले, हम क्या, हमारी बिसात क्या, हमारी कीमत क्या, हम तो मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, हमारी नमाजें कजा होती हैं, हमारे रोजे कजा होते हैं, हम पर हज वाजिब है हम नहीं जाते हैं, हम पड़ोसियों का ख्याल नहीं करते हैं, हैं ना, हमको यतीमों से मतलब, ना बेवाओं से मतलब, ना परेशान हालों से मतलब, ना बीमारों से मतलब, हालात अच्छे हैं। अगर किसी ने कहा तो फौरन टोका, ए जनाब हमने अपने दस्तों बाजू से कमाया है, हमारे दस्तों बाजू किसने दिए हैं? ये दस्तों बाजू किसने दिए? ये ताकत किसने दी है? ये कुव्वत किसने दी है? तुम्हें खबर भी है, अपने आप को मुसलमान कहते हो, मुसलमान का मतलब तुम्हें मालूम है, इस्लाम ईसार का नाम है, इस्लाम बलिदान का नाम है, इस्लाम सैक्रिफाइस का नाम है, इस्लाम कुर्बानी का नाम है, सेल्फिशनेस का नाम इस्लाम नहीं है, खुदगर्जी का नाम इस्लाम नहीं है, अपना तन ताज़ा रखने का नाम इस्लाम नहीं है, सब कुछ समेट लेने का नाम इस्लाम नहीं है, बांटने का नाम इस्लाम है, सहारा देने का नाम इस्लाम है, मदद करने का नाम इस्लाम है, खैर करने का नाम इस्लाम है, नेकी करने का नाम इस्लाम है, भलाई करने का नाम इस्लाम है, राफत का नाम इस्लाम है, रहमत का नाम इस्लाम है, नूर का नाम इस्लाम है, बरकत का नाम है इस्लाम है, इंसानियत का नाम इस्लाम है, शराफत का नाम इस्लाम है, भलाई का नाम इस्लाम है, नेकी का नाम इस्लाम है, खैर का नाम इस्लाम है, अच्छाई का नाम इस्लाम है, भलाई का नाम इस्लाम है। जल्दी से सुन लीजिए, इस्लाम चुप हो जाता है तो हम कुरान कहते हैं, बोलने लगता है तो मोहम्मद कहते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूं, आपका अल्लाह कह रहा है, ये आपका अल्लाह कह रहा है कुरान शरीफ में, हम यंतिकुनिल हवा इन हुआ अल्लाह वहयुन युहा। अल्लाह अल्लाह, हुजूर के नुत्क पर कुरान के पहरे बैठे हुए हैं, नुत्क मोहम्मद पर कुरान के पहरे बैठे हुए हैं। हमारा पैगंबर बोलता ही नहीं जब तक के वही नहीं आ जाती,
वमा यंतिकु अनिल हवा, भाई सुनिएगा, इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा, हमारा रसूल तो कलाम ही नहीं करता जब तक हमारी तरफ से वही नहीं आ जाती। यानी रसूल खामोश रहते हैं। किसी आलिम से पूछिए इसका मतलब इसका मतलब क्या है, इसका तर्जुमा क्या है, कि हमारा रसूल बोलता ही नहीं। नुत्क कलाम को कहते हैं, नातिक यानी बोलने वाला। अब अपनी उर्दू में अगर हम समझेंगे तो यही है कि बोलता ही नहीं हमारा रसूल। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा, जब तक के अल्लाह की वही नहीं उस पर आ जाती, जब वही आती है तो बोलता है। तो सवाल यह, जब कुरान ये कह रहा है, आप जज हैं, मैं मुकदमा रख रहा हूं आपके सामने, तारीख का मुकदमा, जब कुरान ये कह रहा है कि हुजूर बोलते ही नहीं, हुजूर कलाम ही नहीं करते, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वही, हमारा रसूल तो बोलता ही नहीं जब तक कि हमारी तरफ से वही नहीं आ जाती। तो अगर हुजूर खामोश बैठे हैं तो इसका मतलब यह कि वही नहीं आई है। एक घंटा गुजर गया, सरकार दो आलम मस्जिद में बैठे हैं, साहबाए किराम बैठे हैं, मुहाजरीन हैं, अंसार हैं, मक्के वाले हैं, मदीने वाले हैं, एक घंटा हो गया हुजूर ने कुछ कलाम नहीं किया, तो किसी को हैरत तो नहीं होगी, किसी को ताज्जुब तो नहीं होगा, सब समझ लेंगे कि भाई वही नहीं आई है इसलिए चुपके बैठे हैं। सुनिएगा, और अगर किसी से देर तक बातें की, अगर किसी से देर तक बातें की, देखिए हमारा और आपका मामला दूसरा है, इसीलिए तो हम हमेशा रोते हैं इसी को कि वो अलग हैं हम अलग हैं, ये समझ लीजिए। और अगर आपने मामले को मिक्स कर दिया कि हम रसूल के ऐसे, तो ना आप समझ में आएंगे ना रसूल समझ में आएंगे। और फरमाया आपने इसलिए कि अगर आपको किसी ने रसूल का ऐसा समझ लिया तो वो भी गया। अरे भाई, आपको किसी ने रसूल का ऐसा समझ लिया तो वो भी गया, और रसूल को अगर किसी ने आपका ऐसा समझ लिया तो वही है ना, इधर के रहे ना उधर के रहे। और फरमाया आप, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, हमारे और आपके मामलात अलग हैं, खुदा और रसूल और अंबिया और कुरान शरीफ और मस्जिद और नमाज और रोज़ा, इस चीज़ों के मामलात अलग हैं। लोगों ने खेल समझ लिया है। इसी तरीके से अज़ादारी और मातम और मजलिस और ज़िक्र अहले बैत और तबर्रुकात अज़ा, उनके मामलात अलग हैं। लोग अपनी बातों में इन चीज़ों को खींच के लाते हैं, कहां नजासत के पुतले, कहां मरकज आए तथीर। साहब ये अजीब और गरीब बात है, ये बड़ा जुल्म है, बड़ा सितम है। आदमी क्या पढ़े हो क्या ना पढ़े, अपने मामले में तो इतने ज्यादा हम हसास हैं, सुनिएगा, इतने सेंसिटिव हैं अपने पर्सनल मामले में, हम आप ये वो सब जाती मामले में, खुदा रखे हर एक का घर है, हर एक की फैमिली है, हर एक का खानदान है, हर एक का महिला है, हर एक के दोस्त हैं, अहबाब हैं, मिलने जुलने वाले हैं, घर आने वाले हैं, खानदान वाले हैं। अब वाकई लखनऊ में बड़े बड़े खानवादों के लोग रहते हैं जिनके बुजुर्गों ने सब कुछ बनवाया, तो यहां तो नाक पर मक्खी नहीं बैठने देते। हमारा घराना ऐसा है, हमारे बुजुर्ग ऐसे थे, हमारे खानदान ऐसे थे, हमारा महल ऐसा था, हमारे यानी अपने कसीदे पढ़ रहे, उन्हें भूल गए जहां कुरान में सूरे उतर रहे हैं। और सुनाया आपने, यहां तो इतनी हमाहमी,
तो अपने मामलात को आदमी अलग रखे, रसूल के मामलात को अलग रखे। ये क्या बात हुई कि हम रसूल के ऐसे और रसूल हमारे ऐसे। हमारा सूझी भी 1400 वर्ष में तो क्या सूझी। यहूदी ने यह नहीं कहा कि मूसा हमारे ऐसे, ईसाई ने नहीं कहा कि ईसा हमारे ऐसे, हिंदू ने नहीं कहा कि राम और कृष्ण हमारे ऐसे, बुद्धिस्ट ने नहीं कहा कि गौतम बुद्ध हमारे ऐसे। शोरा में आ जाइए, गजल गो ने नहीं कहा कि हम मीर के ऐसे, हम गालिब के ऐसे। मरसिया कहने वाले ने ये नहीं कहा कि हम अनीस के ऐसे। हम हर एक अपनी हैसियत पहचानता है सिवाय मुसलमान के। आप इंसाफ कीजिए। और ये मामला इतना नाजुक है, जरा सी अगर गलती हो जाए तो कहते हैं ना कि वो मारते का हाथ सब रोकते हैं और बोलते की जबान को कोई नहीं रोकता, यही कहा जाता है ना। हाँ, तो फिर देखिए आप, जरा सा अखलाक और मुरव्वत और दस्तूर और आइन के खिलाफ कोई बात हुई, कोई मैं शेर पढ़ दूं, कोई मैं मिसरा पढ़ दूं, कोई जुमला कह दूं, मैं हूं या कोई हो, तो आप आम आदमी की और सुनने वालों की जबानों को कोई नहीं रोक सकता। चाहे बालाए मेंबर की बात हो, चाहे जेर मेंबर की बात हो। जेर मेंबर किसी घर में, किसी नजर में, किसी वलीमे में, किसी ड्राइंग रूम में कहीं रास्ता चलते अपने आप को भूल गए हैं। अरे अपने आप को भूल गए तो बुरे लग रहे हैं, और अल्लाह को कब से भूले हुए हैं आप, झुक झुक के सलाम कर रहे हैं। सलावत भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद, सलावत भेजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। माफ कीजिएगा हुजूर, यही सब बातें हैं जहां लोग कहते हैं कि जबान ना खुलवाइए, और वाकई जबान ना खुले तो अच्छा है, इसलिए कि इसमें कुछ पर्दा नशीनों के भी नाम आते हैं। अपने मामले में हम इतने हसास हैं, सारे मुसलमान सोचें और फैसला करें जो पढ़ रहा हूं, इतने सेंसिटिव हैं हम, इतने बड़े खानदान के आदमी हैं हम, इतने बड़े दौलत वाले हैं, हमारी ये हड्डी है और ये बोटी है, ठीक है, ये बात सब कुछ सही है। हम नहीं किसी का प्रेशर बर्दाश्त कर सकते, हम नहीं किसी का दबाव बर्दाश्त कर सकते, हम नहीं किसी की टेढ़ी नजर देख सकते, हरन हमारे हम बेचैन हो जाते हैं, और साथ ही इसे कहते हैं अपनी हैसियत भूल गए हैं, और अपने आप को पहचानते नहीं है, ये अपने कुछ समझ रहे हैं। तो अपने को भूल गए, आपसे जरा से तेवर बदल लिए तो आपका मुंह बिगड़ गया, आपका मुंह बन गया। और न मालूम कब से अल्लाह को भूले हुए है, न नमाज से मतलब, न रोजे से मतलब, न हज से मतलब, न माँ की इताअत से मतलब। शराब में कोई कमी नहीं, जुए में कोई कमी नहीं, हराम हलाल का कोई इम्तियाज नहीं,
मगर उसके फजल से कार भी है, कोठी भी है, बंगला भी है, दौलत भी है, फार्म भी है, बाग भी है, भरे पूरे हैं, दौलत वाले हैं, इज्जत वाले हैं, तो हम उन्हें झुक झुक के सलाम कर रहे हैं। मगर कोई शाना हिला के कहे तुम्हें अपने मामले में तो इतने नाजुक मिजाज हो, वो अल्लाह को न जाने कब से भूला हुआ है और उसे झुक झुक के सलाम कर रहे हो, तो अल्लाह अकबर तो सारे मुसलमान कहते हैं, अल्लाह को अकबर समझता कौन है? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, किसने नहीं सुना? क्या फिरके की बात है, क्या गरोह की बात है, क्या जमात की बात है? सारा इस्लाम, सारा आलम इस्लाम कह रहा है अल्लाह अकबर। दो मिनट अगर मजलिस लेट हो जाएगी तो आवाजें आने लगेंगी, उतनी देर के लिए अल्लाह वाले बन जाएंगे कि मजलिस रुक जाए। मन खूब मिशना सम पीरा ने पार सारा, ऐसे रंगे सियारों को हम खूब पहचानते हैं, खूब पहचानते हैं, समझे आप? टीवी देख रहे हैं अल्लाह याद नहीं आता, कैरम खेल रहे हैं अल्लाह याद नहीं आता, चाय पी रहे हैं अल्लाह याद नहीं आता, माल खींच रहे हैं अल्लाह याद नहीं आता। देखिए देखिए मातम हो रहा है, अजा का ख्याल नहीं, देखिए देखिए मजलिस हो रही है, अजा का ख्याल नहीं। हम ये नहीं कहते कि मातम और मजलिस अजा ही के वक्त पर हो, मगर हम ये भी जानते हैं कि आपकी नियत ना मातम से है ना मजलिस से है। हमारा ये नजरिया नहीं है कि मातमी अजाही के वक्त अंजुमन खड़ी हो, हमारा ये नजरिया नहीं है। अजाही के वक्त हम मिंबर पर बैठे हैं, हमारा ये नजरिया नहीं है, हम तो नियत की बात कर रहे हैं। ओ मसल है ना कि नदिया नदिया तू गहराती क्या, हम पैर ही नहीं रखते, तुम लाख बातें बनाओ हम पहले ही खत्म कर देते हैं अजा से। हाँ। तुम डाल डाल तो हम पात पात, बड़ी मुसीबत है कि लखनऊ के बाहर ये माल यूं ही निकल जाता है। अब इतने लखनऊ वाले हम कहां से लाएं? तो अल्लाह हो अकबर, बस अजीजो अल्लाह हो अकबर, सारी दुनिया कह रही है अल्लाह हो अकबर। बस आखिरी बात अजीजो, सब चीजें रह गई, खुदा को हाजिर और नाजिर जान के, वल्लाह मैं अपने लिए कह रहा हूं, आपके लिए नहीं कह रहा हूं, आप सोचिएगा, क्या मैं सर मेंबर कह सकता हूं कि हां मैं हूं बहुत बड़ा अल्लाह वाला? मैं भी तो अल्लाह अकबर कहता हूं, या मैं ये कहूं कि मुझे अल्लाह पर बड़ा एतबार है, बहुत भरोसा है? जबान से कहना और है और कसौटी पर आके कहना, तो हम माफ कीजिएगा, हम जबान से अल्लाह अकबर कहते हैं, मगर हमारे लिए कोई दौलत वाला बड़ा है, कोई इख्तदार वाला बड़ा है, कोई ओहदे वाला बड़ा है, कोई कुर्सी वाला बड़ा है, कोई सल्तनत वाला बड़ा है, कोई टेलीफोन वाला बड़ा है, कोई खत वाला बड़ा है, ये बड़े आदमी हैं, वो बड़े आदमी हैं, वो बड़े आदमी हैं, वो मोहल्ले के बड़े आदमी हैं, वो शहर के बड़े आदमी हैं, वो कौम के बड़े आदमी हैं, ये एरिया के बड़े आदमी हैं, ये अकबर हैं, वो अकबर हैं, वो अकबर हैं, और जबान से हमने कहा अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। कसम खुदा की अल्लाह हो अकबर समझ में ना आता अगर मुलुकियत को हुसैन ठोकर ना मारते।
बस अजीजों मजलिस मुकम्मल हो गई। करबला तशरीह है ला इलाहा इल्लल्लाह, करबला तशरीह है अल्लाहु अकबर। कैसी दौलत, कैसी सल्तनत, कैसी हुकूमत, कैसा इख्तदार, कैसा एरिया, कैसा ताज, कैसा तख्त, नक्श अल्लाह बर सहरा नविश्त, सत्र उनवाने नजात मां नविश्त। इकबाल कहते हैं अपने लहू की धार से फातिमा के लाल ने करबला की जमीन पर लिखा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अल्लाह बाए बिस्मिल्लाह पदर, मानिए जिभे अजीम आमद पिसर। बाबा वो जो कह रहा है अपने अब्बास, मैं वो नुक्ता हूं जो बे के नीचे दिया जाता, अनन नुक्ता तो तहतलबा, मानिए जिभे अजीम आमद पिसर। जहां सूरह वस्साफात में इरशाद होता है वह फदैना हो बे जिभे नजीम, अब हमने इसको एक जिभे अजीम से बदल दिया। और तरकना हो अलैहे फिल आखरीन, बाद वालों में हमने इसकी याद को बाकी रखा। सलाम उन अला इब्राहिम, इब्राहिम पर सलाम हो। गजाले का नज़िल मुहसिनीन, नेकी का नेकुकारों को हम यूं ही जजा देते हैं, एहसान करने वालों को हम यूं ही जजा देते हैं। तशरीह है अल्लाह अकबर के लिए फातिमा के लाल ने मदीना छोड़ा। सदियां गुजर गईं, इतना बड़ा मजमा, रुख्सत करने के लिए हमारे भाई भी आए हैं, छोटे छोटे बच्चे भी आए हैं, हमारी बहनें भी आई हैं, फातिमा का लाल जा रहा है, मदीना वीरान हो रहा है, अब हुसैन कभी मदीने वापस ना आएंगे, अब हुसैन कभी मदीने वापस ना आएंगे। फातिमा का लाल जा रहा है। बस अजीजो आपकी आवाजें बुलंद हैं, खुदा बानी मजलिस जवार हुसैन साहब मरहूम अल्लाह मकामा के दर्जात आली करे, उन्होंने ये जुलूस सफर कायम किया और ये मजलिस कायम की। जाहिर है कि सभी लोग अपने बचपन से शिरकत कर रहे हों और मैं भी जाहिर है कि हमेशा शरीक हुआ, हमेशा हाजिर हुआ, हमेशा हाजिर हुआ और हमेशा शिरकत की। और ये कि यहाँ से जुलूस अज़ा बरामद होता था, दरगाह तक जाता था, सबको मालूम है उसमें कितना अहतमाम होता था, कितने तबर्रुकात होते थे। और फरमाया आपने, और छोटे छोटे बच्चे 9 बरस 10 बरस 12 बरस 13 बरस के बच्चे अरब बने हुए, अरबों का लिबास पहने हुए और परचम और निशानियां वगैरह लिए हुए यहां से जाते थे दरगाह तक, और दरगाह में जाके जुलूस जो था वो खत्म हो जाता था और वो बच्चों से वो लिबास भी ले लिया जाता था, अलम बढ़ा दिए जाते थे। आज मैं अर्ज कर रहा हूं इस मजमे के सामने कि अपने महल्ले के लड़कों के साथ हम भी थे, तो एक मरतबा हम भी अरब बने थे और रुनाया आपने, वो लिबास हमने पहना और यहाँ से एक परचम लेके दरगाह तक गए। तो उनके दर्जात बहुत बुलंद हैं, बहुत आली हैं उनके दर्जात। और यहाँ से पाकिस्तान गए, काफ़ी अरसे तक पाकिस्तान में रहे, मगर उनका दिल नहीं लगा, इसलिए कि दिल तो उनका लखनऊ में था। फिर वापस आए, कुछ दिन तक हयात रहे और उसके बाद उनका इंतकाल हो गया। तो मजलिस तो बहुत कदीम है, मगर जैसा कि अखबार में भी है, तकरीबन 45-50 बरस से एक जाकिर को आप इस मेंबर पर देखते थे, जिसके बारे में मुझे ये यकीन है, देखिए मैं कोई नबी या मासूम तो नहीं हूं, लेकिन जो मैंने ऑब्जर्व किया है
जो मैंने उन लोगों की जिंदगी देखी अपने घर में, तो कम से कम दो हस्तियों के लिए मैं ये जरूर कह सकता हूं अपने इल्म व इत्तिला के एतबार से, ये कोई कुरान की आयत नहीं है ना रसूलुल्लाह की हदीस है, लेकिन अब जैसे आप किसी की ईमानदारी की गवाही दें या आप किसी की दयानत या सच्चाई की गवाही दें, आपके ख़ानदान में ऐसी औरतें ऐसे मर्द होते हैं जिनके लिए आप कहें भाई हम इनके लिए कुछ नहीं कह सकते, ये इतने नेक हैं, कोई ख़ानदान ऐसा नहीं है। तो एक अपने वालिद मरहूम आलल्लाह मकामा के लिए, एक तो वो जब गए मेंबर पर बावजू गए, ये एहतमाम था हमेशा उनको बावजू वजू करते देखा, वो बावजू रहते थे। एक तो मेरे वालिद मरहूम ने और दूसरे मेरे बरादर मोहतरम ने, आज आपकी निगाहें उन्हें ढूंढ रही हैं, हमारी निगाहें भी ढूंढ रही हैं, मगर हम मातम तो उसका करेंगे जिसका घर उजड़ गया। इन दो हस्तियों के लिए मेरा दिल ये मानने को तैयार नहीं होता कि कभी उन्होंने जिंदगी में मजलिस के नाम पर नहीं का लफ्ज कहा, ये समझ लीजिए आप, यानी मजलिस के बाद उनकी जबान से नहीं निकला हो मैं नहीं कह सकता। मेरा जितना यकीन और जितना मुशाहिदा है कि ना मेरे वालिद ने कभी नहीं कहा होगा किसी से, वो बात अलग है कि आदमी हो वही ना लखनऊ में, बाहर हो कोई ज्यारत करने गया हो तो कैसे कह देगा कि मैं आपके यहाँ पढ़ दूंगा, या किसी दूसरे शहर में। वही सूरत हमारे बरादर मोहतरम की थी, 13-14 बरस के सिन से तो मजलिसें पढ़ना शुरू की, खुदा की कसम कोई ठिकाना छोड़ा नहीं। कितने अशरे इसी दयानत दौला की करवाला में पढ़े, ये बिल्कुल लड़कपन और बचपन का जमाना था, जो यहां पढ़ते थे अशरा पढ़ते थे, ये महबूब आलम जंतरी जो निकलती है हमारे बाबू साहब मरहूम, वो दोस्तों में भी थे बाबू साहब और अहमद आगा साहब, हमेशा 24वीं तारीख को उनके यहाँ मजलिस होती थी, सुबह को पेपर होने वाला है, रात को मजलिस पढ़ने जा रहे हैं, हर महीने होती थी इस तरीके से, नमन कितनी मजलिसें आगा अबू साहब के इमाम बाड़े में। मजलिस के नाम पर उन्होंने कभी नहीं कहा हो ये मैं मानने को तैयार नहीं, ना मैंने कभी सुना अपने वालिद की जबान से भी या अपने भाई की जबान से भी। अब आप बताइए मैं क्या पढ़ूं, जहरा का लाल जा रहा, ऐ शहे दो जहां खुदा हाफिज, ऐ मोहम्मद की जान खुदा हाफिज, अल्लाह मदीने के दरो दीवार से रोने की सदाएं आ रही हैं, बीबियां बीबियों को रुख्सत करने के लिए आई हैं, कोई बीबी जनाबे जैनब को रुख्सत कर रही है, कोई बीबी जनाबे उम्मे कुलसूम को रुख्सत कर रही है, कुछ बीबियां जनाबे उम्मे लैला को रुख्सत कर रही हैं, कमसिन बच्चियों ने सकीना को अपने हलके में ले लिया है, कह रही है सकीना बीबी जल्दी पलट के आना, सकीना हम तुम्हारा इंतजार करेंगे, कोई सकीना को रुख्सत कर रहा है, कोई उम्मे फरवा को रुख्सत कर रहा है, कोई उम्मे रबाब को रुख्सत कर रहा है, उधर हुसैन इब्ने अली अपने नाना की कब्र पर आए, आके सलाम किया, अस्सलाम अलैका या जद्दा, अस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, ए नाना मेरा आखिरी सलाम, ए अल्लाह के रसूल मेरा आखिरी सलाम, नाना उम्मत ने खूब अजर रिसालत अदा किया, नाना मैं मदीने से जा रहा हूं, बकौले मुनिस घर से जब बहरे सफर सैयद आलम निकले, सर झुकाए हुए बादीदे पूर्णम निकले,
خیش و فرزند کمر باندھ کے باہم نکلے رو کے فرمایا کہ شہر سے اب ہم نکلے رات سے گریہ زہرہ کی صدا آتی ہے دیکھیں قسمت ہمیں کس دشت میں لے جاتی ہے چین سے سب ہے گھروں میں ہمیں ملتا نہیں چین چین سے سب ہے گھروں میں مجھے ملتا نہیں چین سخت آفت میں ہے اب آپ کا یہ نور العین ارے ٹکڑے دل ہوتا ہے جب رو کے حرم کرتے ہیں بائن ٹکڑے دل ہوتا ہے جب رو کے حرم کرتے ہیں بائن ننھے بچوں کو بھلا لے کے کدھر جائے حسین شہر میں چین نہ جنگل میں اماں ملتی ہے دیکھئے قبر مسافر کو کہاں ملتی ہے بڑی دیر تک حسین اپنے نانا سے گفتگو کرتے رہے اور اس کے بعد روضہ رسول سے باہر نکلے بقیع میں آئے امام حسن کی قبر کے سرحانے جا کے بیٹھ گئے کہنے لگے بھیا خدا حافظ بھیا میں جا رہا ہوں بھیا آپ سلام کرنے کے لیے کون آئے گا اب زیارت قبر کے لیے کون آئے گا بھیا میں جا رہا ہوں خدا حافظ بھیا اکیلا نہیں جا رہا ہوں قاسم میرے ساتھ جا رہا ہے قاسم کو میں اپنے ساتھ لے کے جا رہا ہوں عبداللہ میرے ساتھ ساتھ جا رہا ہے بڑی دیر تک بھائی سے گفتگو کی اب اس کے بعد راوی کہتا ہے کہ ایک مرتبہ حسین نے ماں کی قبر کا رخ کیا اور اس تیزی سے چلے جیسے چھوٹا بچہ دوڑ کے ماں کے دامن سے لپٹ جاتا ہے جیسے چھوٹا بچہ دوڑ کے ماں کے دامن سے لپٹ جاتا ہے حسین ماں کی قبر سے لپٹ گئے اور کہنے لگے اماں آپ کو ہمارا رونا گوارا نہیں تھا نا اماں اب ہم کربلا میں لاشیں اٹھانے کے لیے جا رہے ہیں کربلا میں گھر لٹانے کے لیے جا رہے ہیں کہتے ہیں کہ آواز آئی ہاں بلاؤ میرا ابا سے دلاور ہے کدھر وہ فدا ہے میرے بچے پا میں صدقے اس پر ارے شکم غیر سے گو ہے پا وہ میرا ہے پسر یہ صدا سن کے برادر کو پکارے سرور ابھی رہوار کو آگے نہ بڑھاؤ بھائی ارے یاد فرماتی ہیں اماں ادھر آؤ بھائی ابھی رہوار کو آگے نہ بڑھاؤ بھائی یاد فرماتی ہیں اماں ادھر آؤ بھائی آکے عباس نے سر رکھ دیا پائین مزار آئی زہرہ کی صدا میں تیری غربت کے نثار اپنے پیاروں کے برابر میں تجھے کرتی ہوں پیار دھیان بھائی کی حفاظت کر رہے اے دلدار ارے کوئی غربت میں اسے مار نہ ڈالے بیٹا کوئی غربت میں اسے مار نہ ڈالے بیٹا میرا شبیر ہے اب تیرے حوالے بیٹا حسین کا ہاتھ فاطمہ نے عباس کے ہاتھ میں دیا جب تک عباس زندہ رہے خیموں کی طرف کوئی نظر اٹھا کے دیکھ نہ سکا مگر بعد شہادت عباس خیمے جلائے گئے سیدانیوں کے سروں سے چادریں چھینی گئیں چھوٹے چھوٹے بچوں کو تماچے مارے گئے
आबिद बीमार का मुसल्ला खींचा गया, मोहम्मद का घर लूटा गया, नबी के खेमे जलाए गए, करबला में पंजतन का खात्मा हो गया, फातिमा का लाल रुखसत हो गया।